हे गाइस, गुड इवनिंग टू ऑल। कैसे हैं आप सभी? आज काफ़ी दिन बाद मेरा लाइव आना हुआ है। कुछ हेल्थ इश्यूज थे एंड नाउ आई एम वेरी वेल। आई होप आप सभी भी अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज विश्व पर्यावरण दिवस है और मेरी तरफ से आप सभी देशवासियों को हैप्पी वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। और मैं उन सभी लोगों को धन्यवाद बोलना चाहती हूँ जिन्होंने आज के दिन पौधारोपण किया, जगह जगह पौधे लगाए। और मैं उन लोगों को भी शुक्रिया कहना चाहूँगी जिन्होंने पौधे नहीं लगाए। इसके पीछे भी एक रीज़न है। कारण ये है कि ज़रूरी नहीं है कि आप लोग आज ही पौधे लगाएं। आज ही का दिन अगर चला गया है तो आप पौधे नहीं लगा पाए हैं और ये बहुत गलत हो गया। नहीं, ये बस इस डे को सेलिब्रेट करने का एक, उसको सम्मान देने का एक तरीका था कि लोगों ने पौधारोपण किया। पर जो लोग नहीं लगा पाए हैं या ऐसा कुछ सोच भी रहे हैं तो कल लगा लीजिए, परसों लगा लीजिए और उनका अच्छा से ध्यान रखिए, पानी दीजिए, उन्हें खाद दीजिए। मैं आशा करती हूँ कि आप इस सोच के साथ तो पौधा बिल्कुल नहीं लगाएंगे कि हमें फ़ोटो क्लिक कराना है, वीडियो बनानी है। आप चाहे छोटा पौधा लगाएं, बड़ा पौधा लगाएं, ये मायने नहीं रखता। आप अपने घर में लगाएं, बाहर लगाएं, ये भी मायने नहीं रखता। मायने ये रखता है कि आप उस पौधे को जिंदगी दे रहे हैं, आप उस पौधे के लिए कर क्या रहे हैं। आप पौधे लगाइए, आज लगाइए, कल लगाइए, कोई बात नहीं, उनका ध्यान रखिए क्योंकि इसकी जिम्मेदारी भी तो आप ही की है। एंड वंस अगेन आप सभी को विश्व पर्यावरण दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। थैंक यू सो मच। बाय बाय।